जैसे देखिए ये है डिटर्जेंट बॉक्स, ठीक है। इसको ओपन कीजिएगा। ओपन करने के बाद बॉक्स नंबर 1, बॉक्स नंबर 2, बॉक्स नंबर 3 लिक्विड यूज कीजिएगा। ये दो लॉक जो है हमेशा अंदर की ओर रखिएगा, ठीक है। और नहीं तो इसको यूज नहीं करना तो निकाल के इसको रख सकते हैं। अगर जो लॉक को इस तरफ से आप घुमा के इसको लॉक कर दीजिएगा तो बिना टूटे हुए ये खुलेगा नहीं। अच्छा, ठीक है। तो आपको यूज करना चाहते हैं तो इसको आगे की ओर ही रखना है, ध्यान दोनों रखिएगा, अथी का। आगे रहे, ठीक है। नहीं तो मैनुअली आप इसमें यूज कर सकते हैं। बॉक्स नंबर 1 में प्री वॉश के लिए पानी लेता है, जो कि मशीन स्टार्ट होने के लिए, ठीक है। बॉक्स नंबर 2 में रिफ्रेश के लिए, बॉक्स नंबर 3 में वॉश के लिए, मेन वॉश के लिए पानी लेता है, जो कि इसी में आपको लिक्विड डिटर्जेंट जो भी ऐड करना है उसमें बॉक्स डालना नंबर 2 थर्ड में ही ऐड कर। 2 में, ये 2 हो गया। हाँ, ये 1, ये 2, ये 3। अच्छा, बीच वाला 3 हुआ। हाँ, अच्छा, इसको लॉक करने के बाद फिर यहाँ से डोर ओपन कीजिएगा। डोर ओपन करने के बाद इसमें 3 खांचा, 1, हाँ, 2, 3। आपको कपड़ा इतना ही हाइट तक आपको ऐड करना ऐड है, करना है। ठीक है, जो कि ग्लास में यहाँ तक बना हुआ है। हाँ, फिर डोर बंद करने के बाद आप जो भी इसमें कपड़ा ऐड किए हैं वो कपड़ा आप मिक्स किए हैं या कॉटन किए हैं या साड़ी किए हैं या वर्क वाला कपड़ा किए हैं, उस हिसाब से आपको यहाँ पे प्रोग्रामिंग सेलेक्ट करना है। अच्छा, प्रोग्राम सेलेक्ट करने के लिए ये दिया हुआ है नोब, अभी किया है माई IFB, अच्छा, ठीक है। हाँ, माई IFB में क्या होगा, 800 RPM पे ये रन करेगा, अच्छा, 43 मिनट ये चलेगा मशीन, ठीक है। इसमें 2 kg कपड़ा ऐड होंगे। 2 kg करने 30 सेल्सियस गर्म पानी पे ये वॉश करेगा, ठीक है। 2 kg का मतलब 2 आदमी 4 कपड़ा, अच्छा, ठीक है। माई IFB में हर एक प्रोग्राम पे टाइमिंग, RPM, टेम्परेचर और वजन सब कुछ यहाँ डिस्प्ले होगा। आप हर एक प्रोग्राम पे देख सकते हैं, उसी अकॉर्डिंग से आप कपड़ा इसमें ऐड कर सकते हैं। एक्सप्रेस वॉश 15 मिनट का 2.5 kg कपड़ा 30 सेल्सियस गर्म पानी खुद ही करेगा, जो कि एक्सप्रेस वॉश में 1 दिन का पहना हुआ कपड़ा, पसीने वाला कपड़ा धोना है तो एक्सप्रेस वॉश में आप वॉश कर सकते हैं। अच्छा, बल्कि में जैसे सूटर हो गया, कंबल हो गया, अच्छा, ये सब चला जाएगा। क्रेडल वॉश में वर्क किया हुआ कपड़ा जैसे साड़ी होता है सितारे वाला, हाँ, लहंगा हो गया, पार्टी वेयर कपड़ा हो गया, ये सब क्रेडल वॉश में जाएगा। इसमें क्या होगा, 360 डिग्री ड्रम नहीं घूम करके 180 डिग्री ही वो घूमेगा। अच्छा, फिर इसके नीचे आ जाइए स्पिन, ड्राई और रिंस। इसमें क्या होगा, जो कपड़ा आपको खंगालना है और सुखाना है तो स्पिन, ड्राई और रिंस सेलेक्ट करके यहाँ से प्ले कर दीजिएगा। अच्छा, रिफ्रेश में आपको बताया था 25 मिनट का जो प्रोग्राम है, हाँ, 1 kg कपड़ा जाएगा, स्मेल करेगा कपड़ा, उसको डाल के कंफर्ट यहाँ से ऐड कीजिएगा। ऐड करने के बाद रिफ्रेश प्रोग्राम सेलेक्ट कीजिएगा, सेलेक्ट करने के बाद प्ले कर दीजिएगा, अच्छा, ठीक है। रिफ्रेश हो जाएगा वो। बेबी वेयर, बच्चा का कपड़ा, ऑयली कपड़ा वो ज़्यादा होता है, ठीक है। सिंथेटिक ये आपका चला जाएगा, साड़ी हो गया, सूट हो गया, अच्छा, ये सब चला जाएगा। कॉटन में हो गया जैसे जीन्स हो गया, गंजी हो गया, ये सब कॉटन है। मिक्स में आपका सारा कपड़ा जाएगा, कॉटन भी जाएगा, साड़ी भी जाएगा, सूट भी धोएगा, अच्छा, ठीक है। ये है टेम्परेचर बटन, गर्म पानी के लिए। हाँ, इसमें खुद ही ऑटोमेटिक सेटेड है। और ज़्यादा गर्म पानी करना चाहते हैं तो अब यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। 60, P0, P30, ये जितना P4, P60 हो रहा है, मतलब टेम्परेचर बढ़ते जाएगा। हाँ, बढ़ते जाएगा वो, ठीक है। स्पिन के लिए RPM कम करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, अच्छा, ठीक है। स्टीम के लिए स्टीम सेलेक्ट करना चाहते हैं तो ये प्रोग्राम सेलेक्ट हो गया। अच्छा, दुगना पानी गर्म, ठीक है, भाप में खींचेगा ये। हाँ, टाइम सेवर का आपका कोई वर्क नहीं है, जैसे टाइम सेवर डिले स्टार्ट करना चाहते हैं तो ये टाइम सेवर का उपयोग किया जाता है। अच्छा, बम सोक, जैसे सुखाना चाहते हैं कपड़ा को तो हल्का वार्म करके सोक करेगा, अच्छा, ठीक है। पहले भाप बनाएगा, भाप बनाने के बाद ये सुखाएगा कपड़ा को, अच्छा, ठीक है। चाइल्ड लॉक लगाना चाहते हैं तो प्ले करने के बाद अच्छा, मशीन प्ले हो गया, अच्छा, ठीक है। यहाँ से 3 सेकेंड आप प्रेस रखिए, अच्छा, चाइल्ड लॉक लग किया, गया। फिर से इसको अनलॉक करना है, 3 सेकेंड इसको टच रखिएगा, अनलॉक हो जाएगा। अच्छा, अभी कोई भी प्रोग्राम काम नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि हम यहाँ से लॉक कर दिए हैं। अच्छा,
कोई भी प्रोग्राम पे आप लॉक कर दीजिएगा, इसको हाँ। प्रेस कीजिएगा, नहीं होगा चेंज। अच्छा। फिर से इसको चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, पावर पावर बटन। ऑफ करना पड़ेगा, ऑफ अच्छा। करके ऑन करना पड़ेगा, तब ये चेंज होगा। ओ। अच्छा।